एक घने जंगल में दो बंदर रहते थे। वो कभी सबसे अच्छे दोस्त थे, लेकिन वक्त के साथ साथ उनके बीच लालच आ गया। एक दिन उन्हें एक बड़ा फल मिला। दोनों इसे बांटने के बजाय खुद के लिए रखना चाहते थे। झगड़ा बढ़ता गया और वो एक दूसरे से नाराज होकर अलग हो गए। दिन गुजरते गए, दोनों तन्हा होते गए, खाने की तलाश में भटकते और अपने दोस्त को याद करते, लेकिन जिद उन्हें दोबारा मिलने नहीं देती थी। एक दिन तूफान आया और एक बंदर जख्मी हो गया। दूसरा दौर से देखकर रोने लगा। वो समझे कि दोस्ती खो देना सबसे बड़ा नुकसान